हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास भी एप्पल की मैकबुक एयर है, वो चलते चलते अगर स्विच ऑफ हो गई या फिर एप्पल पे ब्लिंक करती है या फिर चार्जिंग पे लगाते हैं जब भी ये ऑन होता है, जैसे ये मैंने इस टाइम पे चार्जिंग पे लगा रखा है, लेकिन ये पूरा ऑन हो जाएगा, लेकिन जैसे ही मैं इसको चार्जिंग से डिस्कनेक्ट करूँगा और ये बंद हो जाएगा। अगर आपके भी अगर ऐसे ही मैकबुक एयर अगर चलते चलते अपना आप बंद हो जाती है या फिर चार्जर हटाते के साथ ही अगर बंद हो जाती है, तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सोल्यूशन देने वाला हूँ, क्योंकि इसके अंदर भी यही प्रॉब्लम है। जैसे ही चार्जिंग से हटाता हूँ ये बंद हो जाती है। अगर आपकी भी मैकबुक के अंदर अगर ऐसी ही प्रॉब्लम आ रखी है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको ये सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम कहाँ से आती है, और खोल के रिपेयर भी करके दिखाने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकलेगा। अगर आप इस प्रॉब्लम के अंदर अगर इसको सर्विस सेंटर में अगर लेकर जाते हो, तो आपका 20 से 25 हज़ार रुपये का खर्चा वो आराम से सर्विस सेंटर आपका बना देगा। लेकिन मैं आपको इसका सॉल्यूशन ऐसा बताने वाला हूँ कि आप अपने घर बैठे भी इसको रिपेयर कर सकते हो। और ये जैसे देख सकते हो, ये मैकबुक ऑन हो चुका है, लेकिन इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ प्रॉब्लम ये है चार्जिंग से हटाते ही ये बंद हो जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको मैं पूरा सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ। अगर आप इसको अगर घर बैठे भी अगर इसको रिपेयर करना चाहते हो, तो उसका तरीका और इसका खर्चा कितना आएगा वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए तो वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों, मैकबुक ओपन करने के लिए मैंने इसके पहले ही सारे स्क्रू को मैंने ओपन कर लिया, मैंने बाहर निकाल लिया, और इसका स्क्रू ड्राइवर भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। आगे पूरी वीडियो देखना, आपको सब कुछ समझ आने वाला है। और साथ ही आप इसकी कंडीशन देख सकते हो, ये वाटर डैमेज भी है, प्लस में इसकी 3 बैटरियां इसकी फूल चुकी है। जैसे आप ये देख सकते हो, ये एक बैटरी फूली हुई है, दूसरी बैटरी फूली हुई है, और ये तीसरी बैटरी भी इसकी फूली हुई है। चौथी बैटरी हमारी बची हुई है, वो अभी नहीं फूली। और बाकी इसकी अंदर की कंडीशन देखो भाई, अब इसके अंदर क्या लिक्विड गया है, कौन सा लिक्विड गया है, ये ऐसे पता नहीं चल रहा, क्योंकि ये पूरा सूख चुका है। और ये देखो भाई, पूरे हर जगह पूरा मदरबोर्ड वाइट हो रखा है। और ये देख सकते हो, ये पत्ते के अंदर तक भी पूरा लिक्विड जा चुका है। ये जितना ही वाइट आपको दिखाई दे रहा है ना, ये पूरा, अब इसको मैं पूरे को क्लीन करूँगा, पूरे हर एक पार्ट को निकाल के इसको क्लीन करते हैं, और उसके बाद में फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये 2 मिनट के अंदर अंदर में पूरा बोर्ड सब कुछ निकाल के मैं क्लीन करता हूँ। फिर उसके बाद में देखते हैं कि हमारा मैकबुक ऑन होता है या नहीं होता। तो दोस्तों, अब आपके मन में एक सवाल आया होगा कि हमारे मैकबुक में तो कभी पानी नहीं गया, कोई भी लिक्विड नहीं गया, लेकिन हमारे मैकबुक के अंदर कैसे प्रॉब्लम आ गई। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने रात के टाइम पे अगर मैकबुक को स्विच ऑफ करके रखा, चाहे उसमें जितनी भी % बैटरी हो, अगर आपने स्विच ऑफ करके रखा और उसके बाद में सुबह उठते के साथ ही आप ऑन कर रहे हो उसको, चाहे चार्जिंग पे लगा रहे हो, लेकिन वो ऑन नहीं हो रहा, या फिर इस प्रॉब्लम के अलावा अगर आपका मैकबुक एप्पल पे बार बार ब्लिंक कर रहा है, या फिर इस कंडीशन की तरह, जैसे मैं बैक चार्जिंग से जैसे ही हटाता हूँ वैसे ये स्विच ऑफ हो जाता है, अगर ऐसी भी अगर प्रॉब्लम है ना, तो दोस्तों अब ये पूरा पैक हो जाने दो, इसको मेरे को पूरा क्लीन करने दो। फिर उसके बाद में इसका असली सॉल्यूशन मैं आपको इसके बाद बताने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम कहाँ से आती है, क्यों प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों, वीडियो के अंदर बिल्कुल बने रहें, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा ना, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसी मज़ेदार वीडियो मैं आपके लिए रोज़ाना लेकर आता रहता हूँ। और दोस्तों, अगर आप अपना मैकबुक अगर मुझसे भी रिपेयर करवाना चाहते हो, मेरी शॉप नई दिल्ली के अंदर है, आप वहाँ पर मेरी शॉप पर भी आ सकते हो। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने अपना मोबाइल नंबर भी दे रखा है, वहाँ जाके मेरे को कांटेक्ट भी कर सकते हो। आपकी कोई भी इंक्वायरी है, वहाँ जाके मुझसे बात भी कर सकते हो। तो दोस्तों, जैसे मैंने इसको पूरा मदरबोर्ड मैंने पैक कर दिया, तो दोस्तों आपकी मैकबुक का और इस मैकबुक का सोल्यूशन अब निकलने वाला है। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, आपको नहीं तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। अब जैसे मैंने इसको ऑन करा, ये ऑन नहीं हुआ। अब मैंने इसको चार्जिंग पे लगाया, चार्जिंग पे लगाने के बाद में देखते हैं कि ये हमारा मैकबुक ऑन होता है या नहीं होता। जैसे ये एप्पल बना हुआ आ चुका है, अब ये हटाया, चार्जिंग से जैसे ही डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ वैसे ही ये बंद हो रहा है, तो इसका मतलब हमारा सॉल्यूशन नहीं निकला। तो दोस्तों, आपकी मैकबुक में और इस मैकबुक के अंदर एक ही प्रॉब्लम आती है। इसमें प्रॉब्लम आती है दोस्तों, जैसे ये बैटरी फूल चुकी है ना, चाहे आपकी बैटरी फूली भी ना हो, लेकिन ये टाइम के साथ साथ में ना ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों, इसकी बैटरी चेंज करते हैं, और फिर उसके बाद में दिखाता हूँ मैं आपको इसका सॉल्यूशन कैसे निकलेगा। तो दोस्तों, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मेरे पास केयर ओरिजिनल बैटरी है। ये चारों बैटरी एक ही पीस के अंदर आती है। सिर्फ एक बैटरी कनेक्टर दे रखा है, उसको हमारे को कनेक्ट करना होता है मदरबोर्ड से, और वो बहुत ईजी है, वो आप भी कर सकते हो। तो दोस्तों, जैसे आप ये देख सकते हो, ये तीनों बैटरी इसकी फूल चुकी है, ख़राब हो चुकी है। तो इसीलिए मैंने इसकी बैटरी मंगवा चुका हूँ पहले ही, ताकि आपको भी मैं इसका सॉल्यूशन दे सकूँ। क्योंकि पिछली वीडियो के अंदर काफ़ी लोगों ने मेरे को कमेंट किया था कि हम बहुत परेशान हो रहे हैं मैकबुक को लेकर, कुछ ऐसी वीडियो बनाओ कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो दोस्तों, ये आप ही के लिए वीडियो बनाई है। बस इस वीडियो को बस लाइक करना है आपको, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा वो चैनल को सब्सक्राइब करना है दोस्तों।
तो जैसे ये देख सकते हो मैंने पूरा पैक कर दिया है। अब मैं आपको इसको पावर ऑन करके दिखाता हूँ और उसके बाद में पूरा चेक कराता हूँ, आपको यूज़ करके दिखाने वाला हूँ। इतना लिक्विड जाने के बाद भी ये हमारा मैकबुक ऑन होगा। फिलहाल इसके अंदर ज़्यादा चार्जिंग नहीं है, ये बैटरी लो बता रहा है। ये मैं आपको इसको चार्जिंग पे लगा के और इसको ऑन करके मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसके अंदर इतनी जल्दी मदरबोर्ड के अंदर प्रॉब्लम नहीं आती, बहुत स्ट्रॉन्ग मदरबोर्ड होते हैं, क्योंकि जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है सबसे ज़्यादा हैवी मदरबोर्ड एप्पल का मैकबुक के अंदर ही यूज़ होता है। तो दोस्तों जैसे आप ये देख सकते हो ये ऑन हो चुका है। ये मैंने चार्जिंग से हटाया लेकिन ये बंद नहीं हुआ। मैंने इसको ये देख सकते हो ये चार्जिंग मैंने इसकी इतनी कर दी है बैटरी। अब ये आप मैकबुक बिल्कुल ओके है, कोई इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों आपके मैकबुक के अंदर भी बैटरी का ही इशू आता है, क्योंकि अगर आपका मैकबुक अगर चलते चलते बंद हो गया या एप्पल पे बिलिंग कर रहा है या फिर आपने रात को रखा और सुबह आपका मैकबुक ऑन नहीं हुआ तो यही प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं कि अगर ये बैटरी अगर आपको परचेज़ करनी है तो इसके साथ में ना पूरी किट मैं आपको देने वाला हूँ। इसके अंदर ये बाहर के जो स्क्रू है वो भी आप खोल सकते हो, और उसके बाद में दूसरा जो हमारा स्क्रू ड्राइवर है ये है हमारा बैटरी को हटाने के लिए, क्योंकि बैटरी पे भी 4 स्क्रू लगे होते हैं और इसी से ही खुलेगा। तो दोस्तों ये बैटरी आप मेरे पास शॉप पर भी आके लगवा सकते हो या फिर आप अपने पास अपने एड्रेस पे कोरियर भी करवा सकते हो। अगर आप नई दिल्ली में नहीं रहते, अगर दूर रहते हो तो आप मेरे से कोरियर भी करवा सकते हो। और बैटरी की कॉस्ट आपको 7500 रुपये लगेगी। आप कहीं पर भी मेरे से डिलीवर करवाओ, कोई दिक्कत नहीं है, कैश ऑन डिलीवरी रहेगी। खुद से असेंबल करो बैटरी, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत परेशानी आएगी उसके लिए मैं बैठा हूँ। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताएं, और मैंने इंस्टाग्राम लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाके मेरे को फॉलो कर ले। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।